हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं हेल्थ सूत्र, जहां आपको मिलती है हेल्थ और मेडिसिन से जुड़ी ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन। अगर आपको सही और सटीक मेडिसिन इन्फॉर्मेशन चाहिए तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। खांसी, बलगम और गला ख़राब है तो लोग सबसे ज़्यादा जो सिरप यूज करते हैं वो है ब्रोजिडेक्स सिरप। इसमें है ट्रबुटालिन, ब्रोमहेक्सिन और गुआफेंसिन, जो खांसी को कंट्रोल करता है, बलगम को पतला करके निकालने में मदद करता है और सांस को आसान बनाता है। ये सिरप खास तौर पर बल्कि वाली खांसी, ब्रोंकाइटिस और ब्रीथिंग प्रॉब्लम में दिया जाता है। ध्यान रहे, इसे बिना डॉक्टर की सलाह के यूज़ ना करें, क्योंकि यह हर तरह की खांसी में स्टेबल नहीं होता है। आपने कभी ब्रोजिडेक्स यूज किया है? कमेंट में बताइए और हेल्थ टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें हेल्थ सूत्र को।